ये है SX-4 फ्रेंड्स। इसके जो इंजन है मैं और कर रहा हूँ फ्रेंड्स। इसकी जो कनेक्टिंग है सीज हो चुकी है। इसमें जो इंजन में जो साउंड है बहुत रफ आ रहा है फ्रेंड्स। आपको दिखाता हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स सब सुन सकते होंगे फ्रेंड्स इंजन का साउंड है। तो फ्रेंड्स देखते रहिए इस वीडियो को। तो फ्रेंड्स आपको मैं इसमें इंजन में आपको साउंड सुनाया था फ्रेंड्स। जो इंजन में कनेक्टिंग का तो बेरिंग का साउंड था फ्रेंड्स। ये इसकी कनेक्टिंग है बेरिंग। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इस तरह था फ्रेंड्स। पूरा ये घिस के ये पूरा पेपर के हिसाब है फ्रेंड्स। सब रिप्लेस करके पूरा नया डाल के फ्रेंड्स। ये रिंग्स हैं इसको भी चेंज करना पड़ेगा फ्रेंड्स। इसको कनेक्टिंग आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते होंगे ये पूरा घिस चुका है। ये बेरिंग है। ये 3 नंबर का सिलेंडर पे है फ्रेंड्स। सबको क्रैंक शाफ्ट दिखाता हूँ फ्रेंड्स। ये क्रैंक शाफ्ट आप देख सकते होंगे फ्रेंड्स। ये पूरा घिस चुका है। यही 3 नंबर के सिलेंडर बैठता है फ्रेंड्स। है कनेक्टिंग रॉड। बाकी का सब नहीं सही इसमें बहुत ही घिस चुका है। इसको लेथ में देखिए फ्रेंड्स हमको ये कराना। ये इसका सिलेंडर पर यह इसका हेड। इसको भी लेट में देखे कोडिंग फेस करा के फ्रेंड्स। नेक्स्ट स्टेप इसको जो लेट में देखे ये क्रैंक शाफ्ट पर हेड पिस्टन। इसको रिंग से मेन बेरिंग कनेक्टिंग बेरिंग ಎಲ್ಲ पूरे बेरिंग्स डाल के रिंग से फ्रेंड्स रिप्लेस करेंगे। तो देखते रहिए। जो गाड़ी में रीज़न था फ्रेंड्स जो बिना ऑयल के चला इसीलिए जो इसके मेन बेरिंग पूरे घस के कनेक्टिंग बेरिंग पूरा घस के ये हुआ फ्रेंड्स। जो कनेक्टिंग में जो ऑयल सप्लाई नहीं हुआ इसीलिए जो मेन बेरिंग में सब ऑयल नहीं गया। इसलिए एक ही जगह पे घस के पूरा जो बेरिंग है पूरा चले गया। इसीलिए प्ले बन के गाड़ी में स्टार्ट का साउंड थोड़ा ज़्यादा ही हो गया। ये जो रीज़न है बिना ऑयल के सीज हुआ है फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं कि पूरा डस्ट पड़ा है यहाँ पे। पिस्टन पर देख सकते हैं कितना कार्बन पड़ा हुआ है। इसको थोड़ा सा पाक से क्लीन करके इसको चेक करके रिंग्स नया इंस्टॉल करने वाला हूँ। सिर्फ ऑयल से ये चल के इसमें आप कार्बन देख सकते होंगे। इसमें कितना सारा है कार्बन। तो चारों में भी क्लीन करके लेग्स में देखिए नए रिंग्स इंस्टॉल करने वाला हूँ। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि इसके बोर सब मैंने मंगा चुका हूँ लेथ से। नेक्स्ट जो है इसमें जो मेन बेरिंग है फ्रेंड्स। इसके जो मेन बेरिंग है ये भी इंस्टॉल नए वाले इंस्टॉल करने वाला फ्रेंड्स। फर्स्ट ऑफ ऑल फ्रेंड्स आपको इसमें से थोड़ा ऑयल डाल के तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसमें कटिंग दिया हुआ है। ये कटिंग इसमें एक कटिंग है। इस कटिंग को आपको मैच करके दिखाना होगा।
फ्रेंड्स ये है इसके डिश वॉशर। फ्रेंड्स सब कुछ देख सकते हैं इसमें जो कटिंग दिया हुआ है, इसमें जो कटिंग है दो तरफ वो बाहर की तरफ रखना होगा। जब उल्टा बिठाई जाएंगे तो तेरे को वो क्रैंक शाफ्ट लॉक होने की सीज होने के चांसेस है। ये कटिंग है बाहर की तरफ आना होगा आपको। नेक्स्ट जो है इसका क्रैंक शाफ्ट इंस्टॉल करूँगा फ्रेंड्स। थोड़ा हाथ सबको मार के नेक्स्ट जो है क्रैंक शाफ्ट आप इंस्टॉल करूँगा। फ्रेंड्स मैंने इसका क्रैंक शाफ्ट जो भी इंस्टॉल कर चुका हूँ। नेक्स्ट इसके जो बेड है बेड इंस्टॉल करूँगा। थोड़ा इसमें से ऑयल मारना चाहिए। ध्यान से देखना होगा आपको। इसके डिश वॉशर दोनों बराबर में बैठे हैं। इसमें आपको नंबर देगा, वही देख के आप उसको फ्रेंड्स में कटिंग जो मार्क देता है ये एरो मार्क है, टाइमिंग की साइड रखना पड़ेगा। ये इसका दूसरा slow boy. Parang naman ito, 12 नंबर के टाइमिंग है वो टाइमिंग की तरफ रखना होगा आपको। ये जो मार्क है टाइमिंग की तरफ आपको दिखा दो। फर्स्ट रिंग है फ्रेंड्स, ये है इसकी फर्स्ट रिंग है, ये इसकी फर्स्ट रिंग है। इसकी अपोजिट में इसकी कंप्रेसर रिंग है, इसकी ऑयल रिंग इधर, थर्ड पॉइंट इधर, इसकी कटिंग रिंग इधर, इसकी ऑयल रिंग इधर। गजन पिन अतर आप कोई भी रिंग्स मत रखना।
इनटेक के साइड आपको रखना पड़ेगा इसको। इसमें जो ऑयल है इनटेक के साइड आपको रखो, इसको इंस्टॉल करना होगा। फ्रेंड्स, आप देख सकते होंगे मैंने पिस्टन जो इंस्टॉल कर चुका हूँ, आपको रिंग्स की सेटिंग दिखा चुका हूँ। इसमें जो आपको कटिंग दिखागा फ्रेंड्स, ये जो कटिंग है इस कटिंग में मैच करके अब डालना पड़ेगा फ्रेंड्स। इस कटिंग में मैच करके आपको इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा फ्रेंड्स। थोड़ा सा ऑयल मार लेते हैं इसका। आपको ये फ्रेंड्स ये कटिंग आपको इसको इंस्टॉल देख के इंस्टॉल करना पड़ेगा। ये इसके 12 नंबर के 2 नट्स आते हैं इसके। आप उसको टार्क रखेंगे तो 20 में रखेंगे आप। फ्रेंड्स, ये इसका आई स्टैंड ये भी इंस्टॉल कर चुका हूँ फ्रेंड्स। नेक्स्ट जो है मैं इसको क्रैंक इंस्टॉल करूँगा। तो इसके जो लंकी नंबर के 5 नंबर के लंकी के 2 बोल्ट आते हैं इसके। नेक्स्ट जो है इसका क्रैंक इंस्टॉल करूँगा। इसमें से थोड़ा बांध डालें सिलिकॉन ट्यूब। नेक्स्ट इंस्टॉल करूँगा। तो फ्रेंड्स, इसका जो क्रैंक है मैं इंस्टॉल कर चुका हूँ। इसकी फ्री व्हील भी भा चुका हूँ फ्रेंड्स। इसके 14 नंबर के बोल्ट आते हैं फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट है फ्रेंड्स, इसको हेड इंस्टॉल करूँगा। ये इसका हेड मैं इनटेक इंस्टॉल कर दूँगा फ्रेंड्स। इनटेक डाल दूँगा और पानी का एक एल्बो आता है फ्रेंड्स, इधर एल्बो है, उनके एल्बो एक चेन डाल दूँगा। एग्जॉस्ट तो मैं इंजन बिठाने के बाद उधर ही फिट करूँगा। एग्जॉस्ट इनटेक की तरफ बिठा के फ्यूल इंजेक्टर, पेट्रोल के फ्यूल इंजेक्टर है वो भी इंस्टॉल इधर ही कर दूँगा। नेक्स्ट जो है इसका हेड इंस्टॉल करूँगा। फ्रेंड्स, सब देख सकते हैं इसकी नई हेड गैस्केट मंगा चुका हूँ। ये इसकी नई वाली हेड गैस्केट। इसके 2 डोगल आते हैं, 2 पिन इसके हेड गैस्केट के।
इसमें मार्क देख करेगा आपको, इधर मार्क देगा आपको, टॉप के सेट रखना होगा इसमें। तो फ्रेंड्स सब देख सकते हैं इसमें जो ऑयल होल है, अब ऑयल होल देख के अब सेंटर करना होगा इसको। अब फ्रेंड्स सब देख सकते होंगे इसका हेड जो है मैं इंस्टॉल कर चुका हूँ, इसका इंटेक का कैम मैं इंस्टॉल कर सका हूँ। फ्रेंड्स आपको इसकी ये डमी है फ्रेंड्स, ये डमी है वॉल, इसकी वॉल को बेट सेटिंग बैठने के लिए इसके ऊपर से डमी आएंगे फ्रेंड्स, ये इसकी डमी है, कोई स्पेसिफिकेशन इसमें इंस्टॉल कर देना। प्रेस कर देना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये है इसका हेड का बोल्ट, देख सकते हैं इसमें 10 से इसका फ्लोर दिया हुआ है। फ्रेंड्स ये इसकी बिट फ्लोर बिट, फ्रेंड्स हम इसमें टार्क रखे हूँ। फ्रेंड्स देख सकते हैं इसमें जो कटिंग जो है आपको, ये वाला कटिंग फ्रेंड्स आपको टाइटिंग की तरफ रखना होगा आपको। नेक्स्ट इसमें टार्क रखा हूँ फ्रेंड्स, 70 टार्क रखा हूँ फ्रेंड्स इसमें मैं। आप देख सकते हैं इसमें टार्क लिया हुआ है और सारे बोल्ट में टाइट कर चुका हूँ। नेक्स्ट है इसका एग्जॉस्ट का कैम इंस्टॉल करूँगा, इट्टे का तो इंस्टॉल कर चुका हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसमें जो कैप हुआ है इंटेक का, इसमें देख सकते हैं आई के मार्क है, इंटेक के सेट यहाँ पे ई एक है एग्जॉस्ट की तरफ, तो ऐसा इंस्टॉल कर देना चाहिए। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसमें कटिंग दिया हुआ है, ये कटिंग टाइमिंग की तरफ आप रखो, सारे बोल्ट इंस्टॉल करना सब। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि इसका जो कैम तो है मैं इंस्टॉल कर चुका हूँ, इसके को इसमें दिखेंगे फ्रेंड्स। ई तो है E1 एग्जॉस्ट की तरफ, I1 इंटेक की तरफ आपको रखो, इसको पूरे कैप को इंस्टॉल करना होगा आपको। नेक्स्ट जो है आपको इसको इसकी टाइमिंग दिखाऊंगा फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसमें एक मार्क दिया है, इसमें एक मार्क दिया है और एक इधर एक नीचे है, आपको इधर एक दिया है, एग्जॉस्ट में एक आपको दिया है, देख सकते हैं इसमें इंटेक में दिया है। और आपको चेन का मार्क में, चेन में जो मार्क रखेगा आपको ये एग्जॉस्ट के लिए, ये आपको इंटेक के लिए छोटा सा होल दिया है इसमें, इधर तीर का निशान देखे, इधर होल का निशान देखे फ्रेंड्स। क्रैंक का दिखाऊंगा फ्रेंड्स, फर्स्ट सिलेंडर में इंजन खड़ा होगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स सब देख सकते हैं इसमें मार्क दिया हुआ है, एक छोटा सा होल दिया हुआ है। इस स्ट्राइट में आपको स्ट्राइट में देखिए उसके चेन में मार्क, एक राउंड में इसको इंजन फिरा चुका फ्रेंड्स, इसीलिए इसमें जो चेन का मार्क है चेंज हो चुका है। आप एक टाइम बिठाने से पिस्टल को एक बार फिरेंगे तो चेंज हो जाएगा वो। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट जो है इसका टाइमिंग कवर डालूंगा, इसका नेक्स्ट टॉपिक कवर बिठा के इसका क्लच है, क्लच इंस्टॉल कर चुका हूँ। इसमें नेक्स्ट गियर बॉक्स पर इंस्टॉल करके अब छोटे में से ब्रैकेट्स आते हैं, इसी करते सके बैक में अल्टरनेटर, नेक्स्ट बैक में अल्टरनेट आएगा, अल्टरनेट इंस्टॉल करूँगा। तो
फ्रेंड्स सारे फिटिंग कर चुका हूँ फ्रेंड्स। नेक्स्ट जो है इसका जो कवर है वो कवर इंस्टॉल करने जा रहा हूँ। ये उसका टॉपिट कवर, इसमें थोड़ा सा सिलिकॉन टिपर। फ्रेंड्स मैंने इसका ये टॉपिट कवर इंस्टॉल कर चुका हूँ। देख सकते हैं इसकी बोल्ट, ये इसके से बोल्ट आते हैं फ्रेंड्स। ये इसकी इंजेक्शन कॉइल, एक सेकेंड। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि सारी फिटिंग मैं कर चुका हूँ फ्रेंड्स। इसकी जो इंजेक्शन कॉइल है ये भी इंस्टॉल कर चुका हूँ। इसका गियर बॉक्स है ये भी इंस्टॉल कर चुका हूँ। देख सकते हैं कि इसका एसी कंप्रेसर है, इसका एसी कंप्रेसर ब्रैकेट, इसकी अल्टरनेटर की बेल्ट डाला हूँ, अल्टरनेटर भी इंस्टॉल कर चुका हूँ। ये इसका अल्टरनेटर, ये इसकी माउंटिंग पीछे गियर बॉक्स की। नेक्स्ट जो इसकी एसी की बेल्ट पे इंजन में इंस्टॉल करके बिठाऊंगा। इसका एग्जॉस्ट भी इंजन बिठा के बाद इंस्टॉल करूँगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट जो है गाड़ी में इंस्टॉल करूँगा ये SX-4। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं नेक्स्ट जो इंजन है इसमें इंस्टॉल करूँगा। ये रही इसकी इंजन। फ्रेंड्स देखते रहिए हमारी वीडियो। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसकी इंजन जो है मैं बिठा चुका फ्रेंड्स। इसकी देख सकते हैं इसके दो, ये इसकी इंजन माउंटिंग, ये पे इसकी 3 नट लगेंगे, इधर एक इसकी और एक 3 बोल्ट लगेंगे। और गियर बॉक्स की देख सकते हैं इधर एक, इधर एक, इधर एक, इधर एक, 2 माउंटिंग। पीछे आपको और एक गियर बॉक्स, इससे एक इधर का है। सब देख सकते हैं पीछे की एक बेडिंग हुआ है, इसके 2 बोल्ट इधर होते हैं। अब देख सकते हैं बैक की पूरी वायरिंग उठा चुका हूँ इसके अल्टरनेटर की। ये इसकी डायनम, ये इसके अल्टरनेटर की वायर, ये इसकी सॉकेट। सब देख सकते हैं इधर लास्ट में क्रैंक सेंसर, वो इसका क्रैंक सेंसर, और ये रही उसकी सॉकेट है। ये इसकी क्रोलिंग, स्टार्टर की वायरिंग फ्रेंड्स, स्टार्टर की वायरिंग देख सकते होंगे। ये इसकी स्टार्टर की वायरिंग 12 का नट है उधर, और इधर एक सॉकेट आ गया आपको देख सकते हैं कि इसकी ये सॉकेट है। ये इसकी स्पीडोमीटर की सॉकेट देख सकते हैं, ये भी इंस्टॉल कर चुका हूँ, ये सॉकेट लगा चुका हूँ। तो फ्रेंड्स मैं ये इसकी टोटर बॉडी की ये सॉकेट में लगा चुका हूँ। नेक्स्ट यहाँ पे हेयर फिल्टर बैठेगा, ये इसकी वैक्यूम सॉकेट, ये इसकी हेयर फिल्टर की सॉकेट है फ्रेंड्स। हेयर फिल्टर बैठेगा तो इंस्टॉल करेंगे। तो इसका ये है इसका टॉपिट कप। तो देख सकते हैं इसके फ्यूल इंजेक्टर के वायर हैं, ये भी लगा चुका हूँ, चारों साइड लगा चुका हूँ। फ्रेंड्स नेक्स्ट है इसके में जो एसी एग्जॉस्ट है, इसका एग्जॉस्ट इंस्टॉल करूँगा। एग्जॉस्ट इंस्टॉल करने के बाद इसका नीचे की ब्रैकेट है, वो ब्रैकेट एक डालूँगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट इसका बानेट का लॉक, छोटे मोटे फिटिंग्स, एसी रेटर सब इंस्टॉल करूँगा फ्रेंड्स। ये है सेम के वायर, ये है गियर रॉड, ये भी इंस्टॉल करूँगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं सारी फिटिंग कर चुका हूँ। ये इसका रेट है, ये भी इंस्टॉल कर चुका हूँ। ये है इसके एसी के पाइप, इसके फ्रंट बम्पर फ्रेंड्स, इसके हेयर फिल्टर, ये हेयर फिल्टर भी उठा चुका हूँ फ्रेंड्स। देख लिए पाके इसका एक, और इसके 2 बोल्ट, और इधर एक बोल्ट आपको दिखेगा। गेरेट भी देख सकते हैं, गेरेट में जो इसको ऐसी स्लाइडिंग करके आपको स्लाइडिंग। तो
फ्रेंड्स सबको नेक्स्ट है गाड़ी स्टार्ट करके दिखाता हूँ। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं गाड़ी जो है स्टार्ट हो चुकी है, कोई चेक इंजन लाइट नहीं है। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं गाड़ी जो स्टार्ट है। कोई कूलेंट लीक नहीं है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं गाड़ी बिल्कुल स्मूथ है, इंजन में कोई साउंड नहीं है।